इसमें वेंटिलेटर के बारे में बात करते हैं। वेंटिलेटर में मोड्स आप बिल्कुल ना, क्योंकि अपना बेसिकली अवेयरनेस लेक्चर भी है, ठीक है, किसी वास्ते भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। आगे आ जाओ, नीचे एमरजेंसी कॉल आ रहा है तो जाएगा। अच्छा हाँ, इंसिडेंटल ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਮੋਡ ਤਾਂ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ, ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਕੰਟਰੋਲ, ਵੋਲਿਊਮ ਕੰਟਰੋਲ, ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਰੈਗੂਲੇਟਡ ਵੋਲਿਊਮ ਕੰਟਰੋਲ, ਵੋਲਿਊਮ ਸਪੋਰਟ, SIMV ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਸਪੋर्ट, SIMV ਵੋਲਿਊਮ ਕੰਟਰੋਲ ਵਿਦ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਸਪੋर्ट, ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਕੰਟਰੋਲ ਵਿਦ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਸਪੋर्ट ਤੇ CPAP ਜਾਂ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਸਪੋर्ट ਮੋਡ। ਪਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕੀ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਜੇ ਇੱਕ ਨਾਰਮਲ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਇਸ 'ਚ ਤਿੰਨ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵੈਂਟੀਲੇਟਰ ਮੋਡ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਕ ਮੋਡ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੈ ਵੋਲਿਊਮ ਕੰਟਰੋਲ ਜਿਹਨੂੰ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਦੀ ਸਾਰੀ ਵੈਂਟੀਲੇਸ਼ਨ ਵੈਂਟੀਲੇਟਰ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਮਤਲਬ 100% ਮੈਕੈਨੀਕਲ ਵੈਂਟੀਲੇਸ਼ਨ ਹੈ। ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਆਪਦੇ ਸਾਹ ਨਹੀਂ ਲੈ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ, ਜਿੰਨੇ ਸਾਹ ਹੈ ਜਿੰਨੇ ਆਪਾਂ ਸੈੱਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਆਦਮੀ ਉਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਦੋਂ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ, ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਨੌਕਆਊਟ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਬਿਲਕੁਲ ਉਹਨੂੰ ਰਿਲੈਕਸ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇੰਟੂਬੇਟ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ, ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨੂੰ ਪੈਰਾਲਾਈਜ਼ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ठीक है। क्योंकि अपन इंटूबेट करने वाले कई बार पैरालाइज करना पड़ता है। जो पैरालाइज करता है बिल्कुल रिलैक्स हो जाता है, ट्यूब पानी सौखी हो जाती है, उस टाइम पे आप वॉल्यूम कंट्रोल मोड यूज़ करते हैं या प्रेशर कंट्रोल मोड यूज़ करते हैं या प्रेशर रेगुलेटेड वॉल्यूम कंट्रोल, आ तीनों मोड्स आ जाते हैं, ठीक है। जो तो अपन लगता है पेशेंट थोड़ा कॉन्शियस आ रहा है या फिर इतने अपन ट्रिगर आना शुरू होता है, जो अपन ट्रिगर का एक निशान ब्लिंक करता भी हाँ भी पेशेंट भी बीच साह लै रहा है, तो उस टाइम पर आप SIMV मोड यूज़ करते हैं। SIMV बेसिकली इट्स मतलब मैकेनिकल वेंटिलेशन का उस तरह का मोड है जिहदे अद्धे साह पेशेंट लैंदा आप तो अद्धे साह वेंटिलेटर दिंदा। अद्धे साह का मतलब हो जाता है भी वेंटिलेटर साह दे रहा तो उस पर एक गैप दिंदा, पेशेंट को साह लैन का टाइम दिंदा भी। जे आपां उन्होंने कहा भी हाँ भी 10 ब्रैथ्स आप वेंटिलेटर के थ्रू देवांगे, 1 मिनट के आप 20 ब्रैथ सैट कीतियां तो 10 वेंटिलेशन के एक पॉज आऊगा हरेक वेंटिलेशन तो बाद, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਆਪਣੇ ਆਪ ਉਹਨੂੰ ਟਾਈਮ ਮਿਲਦਾ ਉਹ ਲੈਵੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਵੀਵਿੰਗ ਮੋਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਸੀਡਰ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਟੇਪਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਕੌਨਸ਼ੀਅਸਨੈਸ ਲੈਵਲ ਰੀਗੇਨ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਸਪੋਰਟ ਮੋਡ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਵੀਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਸਪੋਰਟ ਮੋਡ ਤੇ ਸਲੋਲੀ ਲੈ ਕੇ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹਦੀ ਸਪੋਰਟਸ ਘਟਾ ਕੇ ਆਪਾਂ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਉਹਨੂੰ ਐਕਸਟੂਬੇਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੁਰਾਣੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੈਂਟੀਲੇਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ TPs ਤੇ ਲੈਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ये कॉन्शियस लेवल सारी चीज़ें बहुत वधिया है, प्रेशर सपोर्ट मोड से सारी चीज़ें मेनटेन कर रहा है, तो डायरैक्ट एक्सटूबेट करते हैं जिवें आप रूटीन प्रोटोकॉल के करते हैं। आपको अज की डेट में TPs से लाने की लोड़ नहीं है, अनलेस अनटिल आपको लगे भी हाँ वो थोड़ा कॉन्शियस लेवल स्टिल डिटेरियोरेट हो सकता है, तो आप कल TPs से रख देते हैं प्रोटैक्ट करने वेंटिलेटर तो। पर टारगेट होना चाहिए वेंटिलेटर जिन्नी छेती जिन्नी जल्दी आप कढ़ लीए उन्ना पेशेंट को बेनीफिट है, उन्ना ही आपू उस चीज़ का अपने लिए बेनीफिट है, जो अपन रिजल्ट उन्ने ज़्यादा अच्छे हैं, आप कॉम्प्लीकेशनस तो बचा सकते हैं, ठीक है। जोड़े भी इंस्ट्रूमेंट्स है ये वो सारे आप बाद अगली क्लास में कर लाँगे, ठीक है। ये सब तो इंपॉर्टेंट जो आप यूज़ करते हैं वो है पीप, पॉजिटिव एंड एक्सपीरेटरी प्रेशर। पीप का मतलब होता है पॉजिटिव एंड एक्सपीरेटरी प्रेशर, मतलब भी अपने एल्वोलाई अंदर जो भी इंटूबेट करते वेंटिलेट करते हैं तो एल्वोलाई अंदर बिल्कुल कोलैप्स हो जाते हैं। तो जिमें आप कहने भी साह लैन तो बाद जिमें साह लिता मतलब वेंटिलेटर ने साह दिता उस बाद आप कहने ना एक्सेल करता, ठीक है, छड़ता, तो अपने नॉर्मली एल्वोलाई कोलैप्स नहीं होंगे, उवें ये भी आप पीप देने जिहदे नाल एल्वोलाई कोलैप्स नहीं होंगे, तो वो एयर बनी रहती है, तो जिन्होंने आप एंटीलैक्टेसिस कह दें या ਹੁੰਦਾ भी लोअर रीजन ਦੇ ਵਿੱਚ वेंटिलेशन नहीं प्रॉपर, उस तो ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ बचा सकते हैं। मतलब ये रेसिडुअल वॉल्यूम एयर को अंदर छोड़ता है, वो डिसाइड करता है कितना वॉल्यूम अंदर रहेगा। इससे एक्सचेंज प्रॉपर हो जाता है, जैसे भी अपना अस्थमा वाले पेशेंट्स में या फिर जिनमें अपने को प्रॉपर गैशियस एक्सचेंज चाहिए रेस्पिरेटरी कंडीशन वाले पेशेंट, तो इसमें अपने को प्रॉपर एक्सचेंज मिल जाता है। यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड वॉश आउट करानी है स्पेशली CO2 मार्कोसिस, या फिर पल्मोनरी हाइपरटेंशन वाले केसेस में जिनमें अपने को कार्डिक जो नॉन कार्डियोजेनिक पल्मोनरी एडिमा है, उसमें पेशेंट के प्रेशर अंदर बढ़े होते हैं, अगर आप वो पी बढ़ाएंगे तो वो आप ब्लीडिंग जो होती है उसको भी रोक पाते हैं।
ठीक है। फिर दूसरी फिर है कि ऑक्सीजन कंसनट्रेशन, अपन ने कितनी ऑक्सीजन इनको प्रोवाइड करनी है। स्पाइस से ऑक्सीजन के साथ कनेक्टेड है और यहाँ पे इसके ऑक्सीजन कंसनट्रेशन आती है कि आप 100% ऑक्सीजन देनी है, 80 करनी है, कैसे करनी है। अगर बिल्कुल अनकॉन्शियस पेशेंट आया, एक बार यह सिचुएशन नहीं मेंटेन करा, जैसे अपन ने कोविड के केसेस में देखा था, अपने को बहुत हाई फ्लो ऑक्सीजन देनी पड़ी, उसे 100% देनी पड़ती है ऑक्सीजन। 100% ऑक्सीजन प्रेफरेबली हमें 6 घंटे से ज़्यादा नहीं देनी, क्योंकि उसे लंग इंजरी होने का चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। तो हमें वो सिर्फ इनिशियल टाइम में 100% दे के उसे टेपर ऑफ करके 80% और उसके बाद धीरे धीरे टेपर ऑफ करके लेंगे। अगर हम प्रोफिलेक्टिकली कर रहे हैं, हम मिनिमम ऑक्सीजन जो FiO2 रखते हैं वो हम 35 to 40% रखते हैं, इससे कम हम कभी नहीं लेके जाते वेंटिलेटर सब। बस बाकी तो सारी चीज़ें इसमें, ये इंस्पिरेटरी टाइम है, पॉज टाइम है, SMV फ्रिक्वेंसी आ गई है, CMV फ्रिक्वेंसी आ गई हुई है, अपन ने कितना रेट रखना है वो चीज़ें आ गई। ये वॉल्यूम डिसाइड कर देता है, टाइडल वॉल्यूम। ये प्रेशर स्पोर्ट्स डिसाइड करते हैं पीप के साथ। बस ये तो कोई अगर कोई सेंसर अलार्म आ रहा है तो उसको यूज़ करना, ठीक है। तो मतलब ये जो रूटीन में तुम्हारे को ये चीज़ें बहुत हेल्पफुल रहेंगी सारी। और इसमें तुम्हारे को अगर कोई भी लगता है कि कोई पॉइंट या नहीं समझ में आया, तुम पूछना चाहते हो कि कौन सी चीज़ कब यूज़ करनी है, तो पूछ सकते हो।